खिड़की पर तेज बारिश हो रही थी। ब्रूनो, एक उदासी भरी आंखों वाला कुत्ता, दुनिया को ऐसे ही देख रहा था। वह एक टूटे फूटे से आश्रय के नीचे दुबका हुआ था, एक गत्ते का डिब्बा जो तेज हवा से उसे बचाने के लिए बहुत छोटा था। उसके पेट में भूख लगातार कड़क रही थी। उसके अकेलेपन का एक साथी, ब्रूनो को एक प्यार भरे स्पर्श, एक मीठी बात की चाह थी। उसे उन दिनों की याद आती थी जब उसका एक घर था, एक परिवार था जो उससे प्यार करता था। ब्रूनो हमेशा से आवारा नहीं था। उसे धुंधले तौर पर वह समय याद आ रहा था जब उसे चैंप कहा जाता था, एक चंचल पिल्ला चमकदार बालों वाला। वह अपने परिवार से बहुत प्यार करता था, उन्हें प्यार से चाटता था और अपनी पूंछ हिलाता रहता था। लेकिन जिंदगी ने अचानक करवट ले ली। एक दिन उसके घर के सामने एक बड़ा ट्रक आकर रुका। ब्रूनो देख रहा था कि कैसे बक्से और फर्नीचर ट्रक में लादे जा रहे हैं। उसने अपनी पूंछ हिलाई, ये उम्मीद करते हुए कि शायद उसके साथ खेल खेला जाएगा। अपनी पूंछ को अपने पैरों के बीच दबाए हुए ब्रूनो ने अपने परिवार को दूर जाते हुए देखा, जो उसे पीछे छोड़ गया था। भ्रम जल्द ही एक भयानक एहसास में बदल गया। वे वापस नहीं आ रहे थे। उसके बाद के दिन डर और भूख के मारे धुंधले थे। ब्रूनो खाने के लिए कचरा ढूंढता था। उसके कभी चमकदार बाल अब बेजान और उलझे हुए थे। वह चंचल पिल्ला चैंप गायब हो चुका था। उसकी जगह एक आवारा कुत्ता था जो जिंदा रहने के लिए संघर्ष कर रहा था। झाड़ियों में हर हलचल, हर तेज आवाज उसे डर के मारे छिपने पर मजबूर कर देती थी। एक खास उदास शाम को आसमान फट गया और मूसलाधार बारिश होने लगी। ब्रूनो अपने कमजोर आश्रय में ठिठुर रहा था। उसका मन उसके बालों की तरह ही भीगा हुआ था। अचानक उसकी नजर एक जोड़ी दयालु आंखों से मिली। एक दयालु महिला जिसके हाथ में एक चमकीला रंगीन छाता था, उसके सामने खड़ी थी। उसकी मुस्कान उतनी ही गर्म थी जितनी कि वह कंबल जो वह लिए हुए थी। झिझकते हुए ब्रूनो आगे बढ़ा। उसकी पूंछ धीरे से हिल रही थी। उस महिला का स्पर्श बहुत कोमल था। जब उसने उसका सर सहलाया, उसने उसे सॉसेज का एक टुकड़ा दिया। उसकी आवाज उतनी ही सुखदायक थी जितनी बारिश जो अभी भी हो रही थी। बहुत लंबे समय बाद पहली बार ब्रूनो को उम्मीद की एक किरण दिखाई दी। वह महिला, जिसका नाम ब्रूनो को जल्द ही पता चल जाएगा एमिली था, उसे अपने घर में ले आई। एक गर्मा गर्म स्नान ने सड़कों की सारी गंदगी को धो डाला। एक पेट भर खाने ने उसके खाली पेट को भर दिया। एमिली ने ब्रूनो की भावपूर्ण आंखों में देखा और कहा, अब से तुम्हारा नाम बड़ी है क्योंकि तुम मेरे बड़ी हो। एमिली की देखभाल में बड़ी फलने फूलने लगा। उसके बाल फिर से चमकने लगे। उसकी पूंछ खुशी से हिलती रहती थी। एमिली, जो अपने पति के गुजरने के बाद से अकेली थी, को बड़ी के साथ में सुकून मिला। उन्होंने एक दूसरे को फिर से मुस्कुराने का एक कारण दिया, हर नए दिन का इंतजार करने का एक कारण दिया।